हेलो, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो क्या हाल चाल है? फिर तो मजे में टी पार्टियाँ लगा रहे हो। आज आपको दिखाते हैं ब्लैक वर्सेस वाइट सलेंसर ठीक हो गया, किस मॉडल को हमने लगाया है। तो चेक करना, बताना क्या कुछ माहौल है। तो लाइक सब्सक्राइब करना और मुझे बताना है कौन सा सलेंसर ठीक है, मतलब वाइट सलेंसर ठीक है या ब्लैक सलेंसर ठीक है। लाजिम आप लोगों ने कमेंट में राय लाजिम करना है, अपना रिस्पांस देना है कौन सा सलेंसर मतलब बेस्ट ठीक हो गया। और बाकी इंजॉय करो। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, तो ये वायर्स लेंस मैंने इस पर लगाया ना, ये भी चेक करें।